ये है स्कैट्रा GB18 प्रोजेक्टर। इसको मैंने amazon.in से लिया है, जिसका रेट है 6500 रुपये। और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से डायरेक्ट बाय कर सकते हैं या फिर जाकर skatra.com वेबसाइट से भी बाय कर सकते हैं। ये आता है 22 लुमेंस ब्राइटनेस के साथ और जिसका कि कॉन्ट्रास्ट रेशो है 2000, और इस प्राइस में 22 लुमेंस और 2000 कॉन्ट्रास्ट रेशो मिलना बहुत ही हार्ड है। और बता दूं, ये वीडियो कोई भी पेड वीडियो नहीं है। इसको मैंने अमेज़ॉन से बाय किया है सेपरेटली। तो चलिए अनबॉक्स कर लेते हैं इसको, और कुछ की फीचर्स लिखे हुए हैं इस स्क्रीन में, आप उनको पढ़ लीजिएगा। ये देखिए, कुछ ऐसा दिखता है इसका बॉक्स। काफ़ी अच्छा है, स्मॉल सा सूट केस टाइप में, विद हायर रेजुलेशन प्लस ब्राइटनेस लिखा हुआ है इसमें, और ये वाइट कलर का है। ये देखिए, सिंपल सा बॉक्स है, बहुत ही स्मॉल है, और इसमें प्राइस लिखी हुई है 7999, बट आपको 6500 रुपये में मिल जाएगा amazon.in में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से डायरेक्ट बाय कर सकते हैं। तो इसको भी कर लेते हैं ओपन। और बता दूं कि ये 1 ईयर वारंटी के साथ आता है, पैन इंडिया 1 ईयर वारंटी। ये निकला हमारा छोटा सा बॉक्स इसके अंदर से। इसमें देख लेते हैं क्या क्या मिल जाता है। पैकिंग काफ़ी अच्छी दी है, काफ़ी अच्छे तरीके से रख के दिया हुआ है। इसमें ये देखिए मिल जाती है पावर कॉर्ड, जो कि 2 मीटर की है, 1.5 से 2 मीटर की है लगभग। और ये मिल जाता है रिमोट, आपको बैटरी नहीं मिलती इसमें। और ये भी AV यूनिट के लिए केबल मिल जाती है, जिससे आप टाटा स्काई वगैरह कनेक्ट कर सकते हैं। और ये एडजस्टेबल नट मिल जाता है। और ये निकला हमारा प्रोजेक्टर, ये है वाइट कलर में। ये निकाल लेते हैं इसको हम बाहर। ये देखिए, पैकिंग काफ़ी अच्छी दी है इन्होंने। और ये सबसे ऊपर है हमारा यूजर मैनुअल। ये देखिए, यूजर मैनुअल में सारी डिटेल्स दी हुई हैं, कैसे आपको सेट करना है, कैसे ट्राइपॉड में लगाना है, कैसे मोबाइल से कनेक्ट करना है, और रिमोट के सारे फंक्शंस, कीस्टोन, फोकस, जो भी हैं सारे फंक्शंस इसमें दिए हुए हैं। तो आप अच्छे से आसानी से देख सकते हैं। ये मिल जाता है आपको बैक एंड फ्रंट डुअल IR ब्लास्टर है इसमें, तो आप अच्छे से रिमोट की कनेक्टिविटी इसमें देख सकेंगे और कनेक्ट कर पाएंगे। और इसकी लैंप लाइफ है 50,000 आवर्स, और इसमें कैप के साथ आता है ये लेंस, तो काफ़ी अच्छी बात है। और ये है VGA कनेक्टिविटी ऑप्शन, और IR ब्लास्टर बैक में देख सकते हैं मिल जाता है, और फ्रंट में मैंने दिखाई दिया है। और ये है DC इनपुट पावर केबल के लिए। यहाँ पे मिल जाता है आपको फ़ैन, SD कार्ड का, AV और ऑक्स, USB केबल और HDMI का इनपुट। ये देखिए, एक USB जो पोर्ट है वो है चार्जिंग के लिए, तो आप कभी भी कोई भी डिवाइस लगाएंगे तो वो चार्ज भी होता रहेगा, लाइक स्पीकर और जो भी होते हैं। नीचे के साइड मिल जाता है आपको 4 पैड जो भी होते हैं रखने के लिए अच्छे से, ट्राइपॉड माउंट के लिए, और 2 स्पीकर मिल जाते हैं। ये ट्राइपॉड माउंट के लिए दिया हुआ है। 2 स्पीकर मिल जाते हैं 2 वॉट के। ये है सामने का व्यू, स्कैट्रा लिखा हुआ है, और कुछ इनपुट बटन्स मिल जाती हैं फंक्शंस के लिए, और LED लाइट। ये देखिए, ये हैं बटन्स। अगर रिमोट से आप नहीं ऑपरेट करते तो इससे डायरेक्ट ऑपरेट कर सकते हैं। ये देखिए, LED लाइट रेड कलर की जल रही है। ये देखिए, रेड कलर की LED लाइट मिल जाती है आपको पावर दिखाने के लिए। और ये है लैंप, दिखा देता हूँ मैं आपको। ये 4 इंच डिस्प्ले टेक्नोलॉजी से बना हुआ है, जिसकी ब्राइटनेस 2200 लुमिनस है, और 2000 कॉन्ट्रास्ट रेशो के साथ आता है। ये है एडजस्टेबल नट, तो मैं इसको दिखा देता हूँ कैसे आप एडजस्ट कर सकते हैं, और इसी में आप ट्राइपॉड भी लगा सकते हैं। ये देखिए, इससे आप एडजस्ट कर सकते हैं थोड़ा ऊपर नीचे, ताकि आपकी पिक्चर क्वालिटी और जो भी स्क्रीन है वो सही तरीके से आ सके।
तो मैंने इसको ऑन किया है। ये देखिए स्कैटरा का व्यू आ गया, नंबर और वेबसाइट का जो भी डिटेल्स हैं वो। मैं इसमें अमेज़ॉन फायर स्टिक कनेक्ट करता हूँ। ये देखिए HDMI में मैं अमेज़ॉन फायर स्टिक कनेक्ट कर रहा हूँ। मैंने इसको कनेक्ट कर दिया है और इसको देखिए आप ट्राईपॉड में माउंट भी कर सकते हैं। मैं जस्ट एक आइडिया के लिए दिखा रहा हूँ, क्योंकि ये ट्राईपॉड माउंटेबल प्रोजेक्टर भी है और रूफ में भी आप इसको माउंट करा सकते हैं और वॉल में भी ईज़िली आप टेबल पे भी रख सकते हैं। इससे आप की टोन एंड फोकस नॉब आपको दोनों मिल जाते हैं ऊपर साइड। तो ये जो मैंने छोटा नॉब पकड़ा हुआ है, इससे आप की स्टोन एडजस्ट कर सकते हैं 15 डिग्री में। आप देख सकते हैं, ये देखिए स्क्रीन फ्लिप हो रही है। ये 15 डिग्री में एडजस्ट कर सकते हैं, जिससे कि व्यू काफ़ी अच्छा अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। और ये बड़ा नॉब है जो सामने के साइड, वो है मैनुअल फोकस का। आप इससे फोकस एडजस्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। यूज़र इंटरफेस और कनेक्टिविटी सारी चीज़ें मैं दिखा देता हूँ आपको। यह है इसका यूज़र इंटरफेस, मूवी, म्यूज़िक, फ़ोटो, टेक्स्ट, HDMI सेटिंग्स और USB केबल, USB पेन ड्राइव भी लगाएंगे तो आप यहाँ पे शो करेगा ये जो बना हुआ है। तो चलते हैं हम सेटिंग्स में और दिखा देता हूँ। पिक्चर मोड, यूज़र काफ़ी सारे मिल जाते हैं आपको पिक्चर मोड में, जैसे यूज़र है, वार्म है और 2-3 और मोड में मिल जाते हैं। कलर, टेम्परेचर, एस्पेक्ट रेशो, प्रोजेक्शन मोड मिल जाता है आपको। अगर रूफ में माउंट कर सकते हैं तो इसको उल्टा कर सकते हैं, फ्लिप कर सकते हैं। नॉइज़ रिडक्शन मिल जाता है आपको, इक्वलाइज़र मिल जाता है, सराउंड साउंड इफ़ेक्ट मिल जाता है आपको ऑफ़ और ऑन करने का। तो सबसे पहले हम चलते हैं HDMI में और मैंने अमेज़ॉन फायर स्टिक लगाया हुआ था। तो ये देखिए ये है व्यू और इस रिमोट से मैं अभी ऑपरेट कर रहा हूँ। जो भी यूज़र इंटरफेस था इस प्रोजेक्टर का, अब मैं अमेज़ॉन फायर स्टिक को अमेज़ॉन फायर स्टिक रिमोट से ऑपरेट कर रहा हूँ। ये देखिए और ये ब्लर इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने रिमोट में फोकस डाल रखा है। ये देखिए अब क्लियर हुआ फोकस। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी क्वालिटी ये प्रोड्यूस करता है। मैं अभी आगे भी पूरा रिव्यू दूंगा, 100 इंचेस में व्यूज़ दिखाऊंगा आपको सीन्स के। ये नॉर्मल व्यूज़ हैं तो आप देख सकते हैं। ये देखिए मैंने लाइट भी ऑन कर रखी है। ये है रिमोट जिससे मैं ऑपरेट करता हूँ। मैंने लाइट ऑन कर रखी है और इसका व्यू लाइट में भी काफ़ी अच्छा आता है। लाइट में आप इसको आसानी से, मतलब विजिबल है, आप आसानी से देख सकते हैं। ये देखिए मैंने एक लाइट, ये 2 लाइट और ऊपर की ये 2 LED लाइट्स चल रही हैं, फिर भी ये इतना विजिबल हो रहा है। ये देखिए मतलब आसानी से आप देख सकते हैं, टेक्स्ट भी पढ़ सकते हैं। मैंने लाइट बंद की, 1 2 सारी लाइट्स बंद करने के बाद देखिए आप काफ़ी क्लियरिटी है, अच्छी से स्क्रीन मतलब प्रोड्यूस करता है ये। अब मैं आपको दिखा देता हूँ 100 इंचेस में वॉल में मैंने चलाया है अपने YouTube के चैनल्स की वीडियोस, जो कि अमेज़ॉन फायर TV स्टिक से चलाया हुआ है। ये देखिए ये वीडियो मैंने अपने चैनल से चलाया हुआ है और ये 100 इंचेस का वॉल है जिसमें मैंने ये चलाया हुआ है। तो आप देख सकते हैं क्लियरिटी, कलर रिप्रोडक्शन और जो भी है क्लियरिटी के साथ कॉन्ट्रास्ट रेशो। तो ये है प्रोजेक्टर और ये है वीडियो क्वालिटी 100 इंचेस में। देखेंगे आप सुबह वो ऊपर बल्ब भी लगा हुआ है एक छोटा सा, आगे वीडियोस में बल्ब ज़रूर आएगा तो आप देख लीजिएगा कि ये ओरिजिनल है, ऐसा नहीं है कि मैंने कहीं से और उठा के इसको चला दिया है। ये देखिए काफ़ी अच्छी क्लियरिटी, आप टेक्स्ट भी विजिबल है, आप आसानी से टेक्स्ट भी पढ़ सकते हैं इसमें, ऐसा नहीं है कि टेक्स्ट इसमें आप नहीं पढ़ सकते। ये देखिए ये मेरे चैनल्स की वीडियो हैं। अब मैं आपको दिखा देता हूँ दूसरी वीडियोस, कुछ दूसरी वीडियोस दिखा देता हूँ ताकि आपको आइडियाज़ हो जाएगा कि
मिल जाएगा कि YouTube नहीं, और भी कई सारी वीडियोस क्वालिटी देखने से पता चलता है किसी भी चीज़ की क्वालिटी, जो कि प्रोजेक्टर जैसी चीज़ें हैं। ये देखिए, तो मूवी सीन एंड सम वीडियो दिखा देता हूँ मैं आपको एक नॉर्मल व्यू के लिए। ये मैंने डाउनलोड किया है फुल HD में, नॉर्मल विदाउट कॉपीराइट वीडियो है ये, तो मैं इसको दिखा रहा हूँ। देखिए बल्ब भी लगा हुआ है वॉल पे। ये 100 इंचेस का वॉल है, ईजिली विजिबल है, कलर भी काफ़ी अच्छे हैं, नेचुरल कलर हैं, क्लियरिटी काफ़ी अच्छी है इसकी। अब मैं इसलिए ये नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने ये प्रोजेक्टर लिया हुआ है, मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि 6500 रुपये में ये क्वालिटी आपको कोई भी प्रोजेक्टर नहीं दे पाएगा। मैंने पिछला रिव्यू भी किया है eGate का, K9 है शायद, हाँ eGate K9 प्रोजेक्टर है मॉडल, वो 10,000 का है, 10,500 का, जो कि मेरा कास्ट वर्जन है। उसकी भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, बट वो महंगा है, और ये 6500 रुपये में आपको मिल जाता है। ये है एक पिक्चर जो कि हॉलीवुड है, और मैं इसकी दिखा देता हूँ कि कैसे व्यू आएगा 100 इंचेस में। ये देखिए, ये वही पुराना वीडियो फिर से चल गया। तो कलर रिप्रोडक्शन काफ़ी अच्छा है और क्लियरिटी भी काफ़ी अच्छी है। तो आप इस प्रोजेक्टर को, अगर आपका बजट 6500 रुपये है, तो आप ज़रूर से ज़रूर इसको बाय कर सकते हैं। इसमें ऐसी कोई कमी नहीं है कि जिसको मैं बोल सकूं कि नहीं 6500 के अंदर ये प्रोजेक्टर अच्छा नहीं है, या फिर जैसा भी। ये प्रोजेक्टर काफ़ी अच्छा है, 6500 के रेट में काफ़ी अच्छा है। और ये देखिए, मैंने आफ्टरनून में चला रखा था, और यहाँ पे विंडो में मैंने बेडशीट डाल रखी है ताकि व्यूज़ अच्छे आएँ। ये एक नॉर्मल ग्रीन कलर की वीडियो है जिसमें ग्रीन कलर के फ्लावर्स एंड येलो कलर के फ्लावर्स एंड ग्रीन कलर के लीव्स हैं, तो आइडिया मिल जाएगा आपको कि कलर कैसे आते हैं, नेचुरल कलर्स आते हैं। तो वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड लाइक द वीडियो। थैंक यू वेरी मच।